तेबे आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर पाणीपाग जनित एक विशेष सूचना सामना तेबे वर्तमान जहाँ सूचना मिली गांगेय पश्चिम बंग और उत्तर पश्चिम बंगोपसागर घूर्णिबलय सृष्टि होइछे 2 तारिख सुधा यह नहीं पारे लघुचाप रूप तेबे जहाँ सूचना मिली 2 तारिख पर ओडिशा रे प्रबल वर्षार संभावना रही तेबे यही वर्षा ओडिशा रे केउ सब जिले में अत्यधिक मात्रा रही एवं केउ सब जिला आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर वार्निंग जारी होइछि ताने वीडियो संपूर्ण अपडेट पाई परिबे ता पूर्व वीडियो को गोटे लाइक करंतु चैनल को सब्सक्राइब करी पाखर थिबा बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन उपरे ऑन कर रखंतु जहाफल लेटेस्ट पाणीपागर सटीक सूचना सर्वप्रथम हम चैनल रे आपण पाई परिबे तेबे लेट्स को चलंतु खबर उपरे नजर पकाइबा। तेबे वर्तमान जहाँ सूचना मिली आसुची आउ एक लघुचाप 4 तारिख जाए राज्य में प्रबल वर्षार संभावना रही गांगेय पश्चिम बंग और ओडिशा उपकूल उत्तर पश्चिम बंगोपसागर एक घूर्णिबलय सृष्टि होइछे यार प्रभाव में 2 तारिख बेल को लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होने संभावना देछि पाणीपाग केन्द्र प्रभाव में 5 तारिख जाए प्रबल वर्षार संभावना रही वर्तमान राज्य में घूर्णिबलय सह मौसमी ट्रफ प्रभाव में वर्षा लगी रही बेले विशेषकर दक्षिण ओडिशा रे प्रबल वर्षार संभावना रही आसंता 24 घंटे सारा राज्य में हालुकरू मध्यम धरणर वर्षार चेतावनी येलो वार्निंग जारी करुछे जलवायु केन्द्र कोरापुट कलाहांडी रायगड़ा गजपति गंजाम और कंधमाल में प्रबल वर्षा पर येलो वार्निंग जारी होइछे पाणीपाग केन्द्र पक्षर यह स्पष्ट करा जाइछे सेपरि आसंताकाली सारा राज्य में वर्षा हेबाकु थिला बेले कलाहांडी कोरापुट और कंधमाल में प्रबल वर्षा पर अति प्रबल वर्षा पर येलो वार्निंग जारी करा जाइछे मालकानगिरी नवरंगपुर रायगड़ा नुआपड़ा बलांगीर और गजपति में प्रबल वर्षा को नहीं येलो वार्निंग जारी करा जाइछे विभाग पक्षर तेबे 5 तारिख पर्यंत प्रबल वर्षा थिबा बेले यह सब जिला को बिजुली और घड़घड़ी सह 30 रु 40 किलोमीटर बेगर पवन बहिबा सहित यह सूचना देछि आंचलिक जलवायु केन्द्र सेपटे मेघपाग सह पवन बेग नहीं समुद्र अशांत रहिबो तेणु 2 रु 4 तारिख मध्य मत्स्यजीवी मानक समुद्र को जीवाकू बारण कर जाइछे अन्यपटे गत 24 घंटे अनेक स्थान में हालुकर मध्यम धरणर वर्षा होइतिला बेले 7 स्थान में प्रबल वर्षा और एक स्थान में अति प्रबल वर्षा होइतिला बेले कंधमाल फिंगिरिया रे सर्वाधिक 125 मिलीमीटर वर्षा रेकर्ड होइछे यह मुख्य पाणीपाग सूचना तेबे आपण माने केउ जिल्लारू आम वीडियो को देखुचंते आपनक अंचल रे वर्षार परिमाण कि मिल रही वीडियो कमेंट बॉक्स रे निश्चय कमेंट करी जणांतु तेबे यह मुख्य खबर जदि वीडियोटी आपनक भल लागि थाए ताले वीडियो को लाइक करंतु सांगसाथी मानक सहित वीडियोटी को अधिक मात्रा रे व्हाट्सएप जरिए शेयर करंतु जदि हम चैनल रे आपण अछंती प्रथम थर हम चैनल रे आपण वीडियो देखुचंती ताले चैनल टी को सब्सक्राइब करी पाखर थिबा बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन उपरे ऑन कर रखंतु जहा फल रे लेटेस्ट पाणीपागर सटीक सूचना सर्वप्रथम हम चैनल रे आपण पाई परिबे। रिपोर्ट स्वागत ओडिशा।